हाँ, तो प्राकृतिक चिकित्सा के दूसरे अंक में आपका स्वागत है। और जैसे ये इसको खांसी हुई है मान लें, तो हमको इसको छाती की चेस्ट पैक देनी है। तो ये एक सूती कपड़ा है, करीब इतना चौड़ा और इतना लंबा। इसको ये गीला है और इसको ऐसा फोल्ड कर लिए और इसको गर्दन के पीछे से ऐसे लाए और नीचे वाला एंड दोहरा ऐसा लगा दिए, दूसरा एंड भी ऐसा फैला करके लगा दिए। 4 फोल्ड हो गया इसमें। अब इसके बाद इसके ऊपर ये सूखा सूती कपड़ा है, इसको भी ऐसा दोहरा मोड़ लिए लंबाई में और इसको गर्दन के पीछे से बिल्कुल वैसे ही लाए जैसे गीले कपड़े को लाए थे, और जैसे गीले कपड़े को फैलाए थे वैसे ही इसको भी फैला दिए। इसका दूसरा एंड भी इसी तरीके से इसके ऊपर ऐसा फैला दिए। अब इसके बाद एक ऊनी शाल लेंगे, उसको भी इसी के ऊपर ढकेंगे। ये ऊनी शाल है, डबल कर दिए इसको लंबाई में। और इसको भी गर्दन के पीछे से लाए इस तरीके से, और इसका एक एंड ऐसा इसके ऊपर बिछा दिए, दूसरा एंड भी ठीक उसी तरीके से ये ऐसे बिछा दिए। अब इसके ऊपर एक और ये भी ऊनी शाल ऐसा मान लीजिए, और इस ऊनी शाल को पीठ के पीछे से लाए और ऐसा लपेट दिए। इसको ऐसा लपेट करके पीछे कहीं भी हल्के से ऐसा खोंच दिए। अब पेशेंट को बिस्तर पे लिटाएंगे इस तरीके से, और इसके सिर में एक ये जो रुमाल है, इस रुमाल को पानी में गीला करके इसको ऐसे निचोड़ करके इसके सिर में ऐसे रख देंगे, इसके सिर में ऐसा रख देंगे। और एक ऊनी ब्लैंकेट, ये बड़ा वाला ऊनी ब्लैंकेट है, इसको ऐसा हाथ बाहर निकाल, दूसरा हाथ बाहर निकाल। इस पोजीशन में पेशेंट को 1.25 घंटा रखेंगे। इसमें जरूरी यह है कि लपेटने से पहले देख लीजिए बदन गर्म रहना चाहिए, नॉर्मल टेम्परेचर पर रहना चाहिए, बदन ठंडा नहीं रहना चाहिए, बस इतना प्रिकॉशन लेना है। फिर जैसे घड़ी देख के 1.25 घंटा जब पूरा हो जाए तो ये लपेट फिर धीरे धीरे करके खोलेंगे, अचानक नहीं खोलेंगे, धीरे धीरे। जैसे इसको अपन खोले, जैसे 1.25 घंटा हो गया है, इसको अपन खोले, इसको खोलने के बाद 1 मिनट रुक जाएंगे। फिर उसके बाद ये जो ऊनी शाल लपटी हुई है इसको भी धीरे से खोलेंगे 1 मिनट बाद। इसको खोले, थोड़ी देर फिर रुक गए, फिर 1 मिनट बाद इसको खोले, है ना। तब तक के ये जो गीला रुमाल है इसको पानी में और गीला कर लेंगे, है ना। फिर जैसे ये ऊनी शाल हटा देंगे, ऊनी शाल हटा दिए। अब ये जो सूखा कपड़ा है, सूखा कपड़ा था, इसको भी थोड़ी देर में हटा दिए। इसको हटाते ही ये कपड़ा निकाल लिए, गीला वाला कपड़ा हटा दिए, और ये जो गीला रुमाल था इससे 1 मिनट के लिए छाती में ऐसा पोछा लगा दिए, जहाँ गीला कपड़ा लगा था पोछा लगा दिए। और उसके बाद पेशेंट है बैठे अपने शर्ट पहन लेगा और कमरे के अंदर ही रहेगा करीब कम से कम 20 मिनट, उसके बाद ही बाहर निकलेगा। या ना निकले तो घर में रहे। तो लपेट करते समय, लपेट खोलते समय सीलिंग फैन या कोई पंखा डायरेक्ट शरीर में हवा नहीं लगना चाहिए, पंखा चालू ना रहे, इतने का सावधानी बरतें। अगले दिन तक के खांसी पूरी ठीक हो जाएगी और पेशेंट स्वस्थ हो जाएगा। ये मेरा आजमाया हुआ है। धन्यवाद।